जैसे कि हमारे वीडियो में बतात हन छोटे बच्चा मन ला बुखार खांसी सर्दी एकर लिए बहुत ही अच्छा लाभदायक है। जो भस्कटिया कांटा के फूल है पीला और जामुनी कलर में है और बहुत ही लाभदायक है। 2 दिन अगर पिलाहा तेल में सरसों के चूरो के तो जल्दी नाक खांसी सर्दी वगैरह जुकाम जो भी वो जल्दी दूर हो जाते। जैसे कि हम वीडियो में बतात हन बहुत ही अभी सीजन बरसात के है तो बहुत ही सीजन में हर नदी किनारे या खेत खार के ज़्यादा तर मिलते नदी किनारे वगैरह। और देखा जैसे कि बतात हन बहुत ही अच्छा पीला जो फूल और जामुनी कलर में है और एकर फल है। जैसे कि ओकर फल दांत की कीड़ा के लिए बहुत ही लाभदायक है। ओकर फल के बीज ला रुई में जला के अंदर में सांस लहा दांत ला दिखा धुआं तो कीड़ा वगैरह झड़ जाते और बहुत ही लाभदायक होते। जैसे कि देखा फूल वगैरह फल भी बहुत काम आते और जड़ वगैरह और बहुत सारा काम आते। फिर हमन अतने ही जानथन तो अतनी बताथन।